नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अरुण किसान और मैं आज बहुत ही शानदार तरीके से हंस बना के आप लोगों को दिखाऊंगा। और नया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन के भी ऑल पे प्रेस कर दीजिए। जब भी मैं वीडियो अपलोड करता हूं नोटिफिकेशन आपके पास चला जाएगा और तुरंत आप देख पाओगे। चलिए वीडियो को शुरू करेंगे। आज बहुत ही इजी तरीके से आप लोगों को बना के दिखाऊँगा दोस्तों। ये हमारा गाँव का नेचुरल मिट्टी है जो कि खेतों में तालाब में मिल जाता है। और इस वीडियो को स्टेप बाय स्टेप पूरा देखिएगा दोस्तों। स्टेप बाय स्टेप नहीं देखोगे तो समझ में कैसा आएगा। और वीडियो अच्छा लगेगा तो एक कमेंट जरूर करना दोस्तों और लाइक भी कर देना दोस्तों। No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic, with this logic you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. I'm built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. वीडियो कैसा लगेगा कमेंट करके ज़रूर बता देना दोस्तों। और इस वीडियो को स्टेप बाय स्टेप लास्ट तक देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।